क्या आपने कभी सोचा है, अगर कोई इंसान स्पेस में चिल्लाए तो क्या उसकी आवाज सुनी जा सकती है? असल में स्पेस में कोई आवाज नहीं होती, क्योंकि आवाज को चलने के लिए चाहिए हवा या मीडियम, और स्पेस में होता है पूरी तरह वैक्यूम। मतलब अगर आप स्पेस में जोर से चिल्लाएं भी तो भी कोई नहीं सुन पाएगा। इसलिए तो कहा जाता है, इन स्पेस नो वन कैन हियर यू स्क्रीम। क्या आपको यह स्पेस फैक्ट पहले से पता था? क्या आपको यह स्पेस फैक्ट पहले से पता था? ऐसे और फैक्ट्स के लिए फॉलो जरूर करना।